Assalamu alaikum, I am Mustafa Zahid. Please don't forget to watch this beautiful episode. And if you have liked this video, please subscribe to the YouTube channel. میرے آج کے مہمان ہیں مصطفیٰ زاہد ایک سنگر ہیں کمپوزر ہیں اور اپنے گانے بھی خود ہی لکھتے ہیں مگر کیا ہم ان کے بارے میں بہت ساری باتیں جانتے نہیں جانتے نا تو آج جانیں گے بہت سارے سوال کروں گی بہت ساری باتیں کریں گے اور انہیں کمپلیٹلی جان لیں گے آئیے ملتے ہیں مصطفیٰ سے مصطفیٰ بہت شکریہ تھینک یو آپا تھینکس فار ہیونگ می آپ کے گانے میرے ذہن میں کانسٹنٹلی گونج رہے ہیں جب مجھے بتایا میری ٹیم نے کہ آپ آ رہے ہیں تو آئی کڈنٹ اسٹاپ بس ریممبرنگ مگر یہ ایک سوال ابھرتا رہا صرف انڈیا کے لیے کیوں گاتے ہو بھائی ہیں آپ بھائی ایک ایسا کوئسچن ہے جو مجھے میری ممی تک پوچھتی ہیں کہ بیکاز شی از ویری فونڈ آف ڈراماز تو میں نے بہت کم گایا پاکستان میں اور یہ بڑے دکھ کی بات ہے مگر آپ کسی سے بھی پوچھ سکتی ہیں انڈسٹری میں کہ کبھی آج تک ایسا نہیں ہوا کہ کسی نے مجھے بولا ہو گانے کو اور میں نے نہ گایا اعجاز اسلم واز دا فرسٹ پرسن ٹو اپروچ می اینڈ آئی سینگ فار ہم ہمایوں بھائی نے مجھے بولا آئی سینگ فار ہم پر اگر کوئی مجھے بولے نہ آئی کانٹ گو ٹو پیپل اینڈ سے کہ میں نے تو آپ کے لیے گانا ہے تو انفارچونیٹلی بہت کم گایا ہے فلموں میں بھی ایک دو ایک زندگی کتنی حسین ہے میں گایا تھا وہ بھی دے اپروچ می اینڈ آئی سیڈ میں گاؤں گا تو بولتے ہی زیادہ انڈیا والے گانے کے لیے تو کیا کرنا پڑتا ہے یہی میں فگر آؤٹ کرنا چاہتا ہوں مصطفیٰ جو ہے وہ راضی ہو جائے نہیں کچھ بھی نہیں ہے بالکل ایسا ایک تو یہ میرا مینیجر مجھے بہت عرصے تک یہ کہتا رہا کہ شاید ایک پرسیپشن یہ ہے لوگوں کے ذہن میں آپ کہ میں بہت پیسے چارج کروں گا کیونکہ میں نے انڈیا گایا پر بالکل ایسا نہیں ہے میں نے آئی ایس پی آر کا ایک گانا گایا تھا مٹی کے بندے آپ کو یاد ہو اور جب مجھے اپروچ کیا گیا تھا آئی ڈڈ ناٹ ایون وانٹ ٹو نو کہ کیا پیسے ہیں کچھ ہے بیکاز آئی وانٹڈ ٹو سنگ فار مائی آرمی اینڈ آئی ایم ویری فونڈ آف آر آرم فورسز تو میں نے کہا یار بات ہی نہیں ہونی چاہیے پیسوں کی تو کوئی بات نہیں ہونی چاہیے جس طرح بھی وہ بولیں گے ہم یہ گانا گائیں گے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ پتہ نہیں کیوں دیر مسٹ بی سم ریزن لوگوں کو شاید یہ ایک غلط پرسیپشن ہے ان کے دماغ میں کہ یار یہ گانا نہیں چاہے گا یا بہت زیادہ پیسے چارج کرے گا ہاں ایک میرا ہمیشہ سے رہا ہے اور انڈیا بھی کام کرتے ہوئے آپ آئے میرا رہا ہے کہ اگر مجھے گانا نہیں پسند تو میں نہیں گاتا اگر مجھے میوزک نہیں پسند آیا اس گانے کا اور کیونکہ میں اگر آپ میرے گانے دیکھیں تو میں بہت سیڈ سانگس گاتا ہوں بیکاز آئی ایم فونڈ آف دیٹ کائنڈ آف میوزک مجھے ایسا لگتا ہے کہ جس طرح آپ نے کہا کہ آپ کے دماغ میں وہ گانے چل رہے تھے تو گانا ہونا ہی ایسا چاہیے کہ جو ساری زندگی جس کی کنیکٹیویٹی رہے آپ کے دماغ میں کسی بھی مومنٹ پہ آپ بولو کہ یار 20-25 سال پرانا گانا ہے مگر دیکھیں جس طرح اب ایک وہ گانا ہے آجا سنم مدھر چاندنی میں ہم وہ آج بھی ہم گائیں گے تو نیا لگتا ہے نا پرانا نصر فتح علی خان کا میوزک آج بھی آپ کو فریش میوزک لگتا ہے تو میرا بھی میوزک بنانے کا ہمیشہ سے آئیڈیا یہ تھا کہ یار 20 سال بعد بھی لوگ سن کے بولیں کہ یار تو پھر آؤ تو لگتا ہے کل پرسوں کا گانا تو یہ خود ہی لکھتے ہو جی میں بناتا بھی آپ کا خود ہی کمپوز بھی خود ہی کیا تھا لکھا بھی خود ہی تھا یہ کہاں سے آتا ہے اچھا یہ ایک بڑا مزیدار کوئسچن ہے اور ہر کسی کو یہ لگتا ہے کہ کوئی لڑکی ہے اس کے پیچھے ہاں بالکل کیونکہ اداسی کے پیچھے تو اداسی کے پیچھے لوگوں کو لگتا ہے کہ کوئی عورت ہی ہوگی جو اتنا دکھ دے کے گئی ہے پر نہیں تو پھر آؤ کہ دل ٹوٹا کوئی یا دل توڑا میرا خیال ہے آپ اس طرح کا میوزک بنانے کے لیے آئی انجوائے دیٹ فیز مجھے مزہ آتا ہے اس فیز میں جب دل دکھتا ہے کوئی ایسا مومنٹ کریٹ ہوتا ہے بیکاز دیٹ از وین آئی گیٹ انٹو مائی اسپیس تو ہر ہر گانے کے پیچھے دل دکھتا ہے نہیں تو پھر آؤ پہ نہیں دکھاتا تو پھر آؤ تو آپ میں آئی واز ویری فاؤنڈ آف ایک گانا تھا آپ کو یاد ہوگا نان سمی کا بھیگی بھیگی راتوں میں پھر تم آؤ نا اور اس ٹائم پہ کچھ میرا میوزک کرنے کا سین ہی تھا میں ایئر فورس گیا ایئر فورس کے ٹیسٹ کلیئر کیا وہاں سے سب کچھ کلیئر کر کے بھاگ آیا وہاں سے نہیں گیا پرسو نہیں کیا اس کو آئی بیکڈ آؤٹ اکیلا اکیلا بیٹا تھا تو وہ ساری زندگی اتنی پیمپرنگ ملی ہوئی تھی اور ایک دم جب وہ ہونا شروع ہوا تو میں نے کہا دس ٹو مچ فور می ابو باہر ہوتے تھے انگلینڈ میں بھاگ آئے وہاں سے پھر میوزک کا کچھ آئیڈیا نہیں تھا میں ڈبیٹر تھا گورنمنٹ کالج لاہور میں ڈبیٹس کرتا تھا پھر تو یہ تو بہت ہم آگے بھاگ گئے تھوڑا بچپن کی طرف پہلے جاتے ہیں نا ہیں کہاں پیدا ہوئے میں لاہور میں پیدا ہوا کتنے بہن بھائی اکیلا بیٹا ہوں اور دو بہنیں
अच्छा जी. बड़े हो सबसे या छोटे? नहीं, मैं मिडिल वन. अच्छा, मिडिल में हूँ. तो फिर कोई जिम्मेदारी नहीं है. कोई जिम्मेदारी है ना. छोटी बहन जो है वो छोटी है, बड़ी, तो वो पैम्पर होती होगी ज्यादा, है ना, लाडली होगी. बहुत लाडली है. हाँ, और बड़ी बहन जिम्मेदार होगी. बड़ी बहन तो, और आप होंगे मजे में, कोई जिम्मेदारी नहीं. कोई जिम्मेदारी नहीं. नीचे से भी गिफ्ट्स मिल रहे हैं, ऊपर से भी गिफ्ट्स मिल रहे हैं. और शरारतें करते होंगे, और पकड़ी जाती होगी छोटी वाली. छोटी वाली सार घर की एक स्टोरी है. बिल्कुल ऐसे ही. पर छोटी वाली जरा थोड़ी तेज है. हाँ. बड़ी वाली पे हमने बंदूक ज्यादा रख के चलाई है सारी जिंदगी की. आप बार एक आधा कर लो. बताओ फिर बचपन कैसा था? मज़ेदार था आपा. अल्लाह का शुक्र है कि, अच्छा पहले हम जॉइंट फैमिली सिस्टम में रहते थे, तो ताया ताई के साथ रहते थे. फादर मेरे बाहर होते थे इंग्लैंड. ही हैज़ लिव्ड मोस्ट ऑफ हिज लाइफ इन इंग्लैंड. तो हमने बचपन जो है वो अम्मी के साथ ही गुजारा है, एंड माय मदर और दादी के साथ. तो बहुत प्यार था हमें. हमेशा से ये सिखाया गया था कि ताया और फैमिली जो है वो बहन भाई ही हैं. ऐसा नहीं है कि वो कोई और फैमिली है. ऊपर अच्छा. नीचे रहते थे हम. तो बहुत प्यार था हम कज़न्स का आपस में. आज तक बहुत प्यार है. और बहनों के साथ मेरा बहुत ही प्यार रहा है हमेशा से. बड़ी बहन के साथ तो कुछ बहुत ही ज़्यादा है. क्योंकि मुझे जब जिस टाइम पे मैं ग्रो भी कर रहा था, जब बचपन से भी बाहर आया, जब अपना कैरियर वाइज भी ग्रो करता था, तो शी वॉज ऑलवेज देयर फॉर मी. और अबू बाहर होते थे तो अबू जब आते थे, अबू आते थे तो सीधे हो जाते थे अबू. और उस वक्त हम आपा रहते थे चबुड़जी में रहते थे. अच्छा. तो अबुआ ये कि जब सेवन्थ एट्थ में पहुंचे तो अब्बू ने गाड़ी लेके दे दी हुई थी ड्राइवर के साथ. तो शौक पड़ गया चलाने का. अब अब्बू की इतनी दहशत है तब से आज तक कि इंग्लैंड से फ़ोन अब्बू का आता था तो मैं लिबर्टी होता था ना, मैं गाड़ी पहले घर लेके आता था और फिर फ़ोन उनका उठाया करता था. अच्छा. इतनी उनकी तब से. क्यों थी इतनी? बस वो अब्बू का एक फिगर ही फैमिली में ऐसा था कि इवन के जो मेरी बड़ी फुप्पो भी हैं वो भी उनके रोब में थी. रोब में थी अब्बू का बहुत, मतलब आज तक आपा मेरे अबू का ऐसा रोब है. अबू मुझे प्यार से मिट्टू कहते हैं. अगर अबू मुझे मुस्तफ़ा कह देना तो इसका मतलब है कि आई एम इन ट्रबल. और मैं अभी भी आज तक उनकी आंखों में आंखें डाल के नहीं देख सकता. मतलब मुझसे बात करते हैं तो नीचे होती हैं. अगर उन्होंने बोल दिया कि, ज़रा सा गुस्से से बोल दिया कि, जैसे सुबह 5-5, 6-6 बजे आओ, तो एक आध दफ़ा ऐसे उन्होंने बोला कि ये घर है होटल नहीं है, तो यहाँ से आंसू बाहर आने शुरू हो जाते हैं. आई कांट टेक इट. माशाल्लाह उनकी बहुत रोब वाली पर्सनैलिटी है. पहले पहले याद क्या है? क्या याद है? पहली याद पहला दिन. किसका पहला दिन? सॉरी, स्कूल का पहला दिन याद है? स्कूल पहला दिन, आई एम अ क्रिसेंटेरियन. क्रिसेंट गया था उस टाइम पे. क्रिसेंट जाना वाज अ बिग डील. और बिल्कुल याद है, मेरी बहुत अच्छी एक टीचर होती थी, मिस उज़्मा. मुझे बहुत शौक था, वो गोल्डन स्टार्स मिलते थे उस टाइम पे बच्चों को. तो आई वॉज़ वेरी फॉन्ड ऑफ इट कि यार मुझे गोल्डन स्टार मिलना चाहिए. और गोल्डन स्टार लेके आता था. बहुत अच्छा नहीं था मैं पढ़ाई में, एवरेज स्टूडेंट था. अभी आपसे बोलूँ कि बहुत स्मार्ट था, पर उस टाइम से ही मुझे अम्मी नात कॉम्पिटिशन्स और इनमें पार्टिसिपेट करवाती थी. जो कि मुझे ऐसा लगता है कि मेरे पेरेंट्स की इसमें बहुत एक अच्छी इनपुट रही है कि दे ऑलवेज वॉन्टेड अस टू डू एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़. मैं क्रिकेट टीम में खेलता था, हॉकी, फुटबॉल. पढ़ाई का कभी ऐसा नहीं हुआ कि बोला हो कि सिर्फ पढ़ना. फर्स्ट क्यों नहीं आ रहे? मैं फर्स्ट 10 में भी नहीं प्रॉब्ली आता था. कभी कभी आ जाता था, बट आउट ऑफ 40 किड्स इन द क्लास आई थिंक मैं 20-21 पोजिशन पे रहता था. इससे ऊपर कम आता था, एवरेज रहता था. पर एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ चलती थी. नाथ कॉम्पिटिशन में सेकेंड थर्ड आता रहता था. फर्स्ट भी आया कपल ऑफ टाइम्स. टीम्स में खेल रहा होता था. उसके बाद जब स्कूल से निकल के गवर्नमेंट कॉलेज आया. पहला कोई गिटार या कोई म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट गिफ्ट मिला था बचपन? नहीं आप. अच्छा, कभी नहीं. भी नहीं. म्यूजिक बिल्कुल भी मेरी लाइफ में ऐसा नहीं था कि मैं कभी म्यूजिशियन बनूंगा या कुछ गाऊंगा. बहुत इन्फ्लुएंस था अली अजमत से, क्योंकि फैमिली मेम्बर कज़न था, तो देखा करते थे. और बड़ा खुश भी जुनून उस टाइम पे, सिर्फ जुनून ही था. तो हमारे लिए बहुत बड़ी बात थी कि फैमिली में ऐसा कुछ है. मगर होता ना कि आप देख के बोलो कि यार मैंने भी ये करना है, वो कभी भी नहीं आया था स्कूल लाइफ में. स्कूल लाइफ में इट वाज ऑल अबाउट क्रिकेट. हाँ जी, क्रिकेटर बनूंगा. हाँ, क्रिकेटर बनूंगा. और नहीं, पायलट बनूंगा. अच्छा, पायलट. मुझे सिर्फ था कि आई वांट टू गो टू एयरफोर्स. तो मैं कैलेंडर्स एयरफोर्स के लगाता था अपने कमरे में, और प्लेन्स लेता था, और फिगर्स लेता था, एक्शन फिगर्स जो कि प्लेन्स वगैरह से रिलेटेड हों. सिर्फ ध्यान एयरफोर्स पे था. फिर जब गवर्नमेंट कॉलेज आया, तो उस टाइम पे डिबेटिंग सोसाइटी में थोड़ा इन हो गया था. अच्छा, मैं स्कूल में भी डिबेट्स करता था, पर उसमें भी एवरेज था. आई वॉजन्ट दैट ग्रेट ऑफ अ स्पीकर. आई वॉज अ गुड स्पीकर. गवर्नमेंट कॉलेज जब आया तो डिबेट्स करनी शुरू की. तो दैट इज़ व्हेन आई स्टार्टेड एंजॉयिंग डूइंग इट. और मुझे ऐसा लगा कि ये किया जा सकता है. अच्छा, मुझे अम्मी, बिकॉज माई माम वॉज अ राइटर एज वेल,
तो अम्मी लिखा करती थी। अच्छा। जी, और अम्मी ने एक दो बुक्स भी लिखी हैं और वैसे भी लिखती थी। तो अम्मी ने मुझे, आई थिंक मैं 7th या 8th में था, तो अम्मी ने मुझे कहा कि कुछ लिखो तुम भी, कुछ भी जो तुम्हारा दिल करता है। तो मैंने एक बहुत, जो एक नॉर्मल बच्चा लिख सकता ना, एक स्टोरी, एक शरारती बच्चे की एक कहानी लिखी, वो छपी। तो मुझे जब वो छप के आई मेरे नाम से, तो उसने मेरे ऊपर एक बहुत इम्पैक्ट था उसका, कि एक पेपर के ऊपर मुस्तफ़ा जाहिद लिखा मैंने, मुझे बहुत, इट गेव मी अ लॉट ऑफ कॉन्फिडेंस एंड आई टुक अ लॉट ऑफ प्राइड इन इट, कि दैट्स माय नेम ऑन अ पेपर। एंड आई थिंक मुझे, तो वो आई थिंक मेरी लाइफ का पहला टर्निंग पॉइंट था, जहाँ मैंने सोचा कि मुझे कुछ शायद फेमस होना चाहिए। इट अपील्ड मी दैट बिग। तो देन आई स्टार्टेड डूइंग डिबेट्स इन गवर्नमेंट कॉलेज, डिबेट्स करता रहा। क्या बजा सकते हैं, क्या बजा सकते हैं, तो सारी जिंदगी ये वाला गाना बहुत इन्फ्लुएंस करता था मुझे। मैंने उससे कहा भीगी भीगी रात हूं। गवर्नमेंट कॉलेज का तो म्यूजिक डिपार्टमेंट बहुत एक्टिव है। जी आपा, क्या उसको ज्वाइन किया? नहीं आपा, उस टाइम उस वक्त भी नहीं पता था। नहीं पता था, आई कांट बिलीव, नहीं पता था। उस वक्त भी ध्यान डिबेट्स वाली साइड पे था, और एक ये था, और ड्रामेटिक्स में था कि मैं कुछ थिएटर करूंगा। नहीं, बिल्कुल भी, नेवर एन एक्टर, कुछ भी नहीं था। नो, यू नेवर वांटेड टू बी एन एक्टर? नो, एंटिल डेट आई डोंट वांट टू बी एन एक्टर। रियली? यस, अ लॉट ऑफ पीपल हैव कम टू मी विद द ऑफिस, बट आपा मुझे लगता है बहुत टेरेबल एक्टर हूंगा। तो मैं डरता था थिएटर से, तो मैं डरता था, आई विल बी ऑनेस्ट। म्यूजिक का बहुत एक्टिव था, पर मैं डिबेटिंग में इतना, क्यों, मेरा ग्रुप सारा डिबेटर्स का था। हाँ। तो म्यूजिक वाली साइड पे तो हम, क्या पॉलिटिक्स में जाना चाहते थे? था हल्का फुल्का। हाँ। सही, अभी के पॉलिटिक्स वाला भी बन सकता है, है ना? बिल्कुल, उस टाइम पे हल्का, क्योंकि जब आप डिबेट करते हैं, ऑरेटर हैं, आपके सामने ऑडियंस है, आपको पता है कि वो जो पावर है अच्छी अच्छी स्पीकर स्पीच का, जी बिल्कुल, है ना? बिल्कुल। हाँ। वो था, मुझे हल्का सा वो भी था, पर फिर एकदम स्विच हुआ जब मैं यूनिवर्सिटी गया, तो वहां पे उनके पास, और वो पायलट कहां रह गया? वो पायलट तो मैट्रिक से पहले ही चला गया ना, भाग गया वहां से, क्योंकि वो हैंडल नहीं हो सकता था, और टू मच प्रेशर था। यूनिवर्सिटी में मैंने आपा ये फिगर आउट किया, और मैंने नहीं फिगर आउट किया, हुआ ये कि सिंगिंग कॉम्पिटिशन्स होते थे और ये सब चलता था, तो मैंने अपनी वेलकम पार्टी पे एक स्पीच की थी। सो मैं, वो मेरा फर्स्ट उस यूनिवर्सिटी में एंट्रेंस थी, आई थिंक मैं जेंटलमैन ऑफ द इवनिंग कुछ इस तरह सेलेक्ट हुआ। सो दे इन्वाइटेड मी ऑन स्टेज, और मैंने, आई मीन, अपने तरफ से तो बड़ी अच्छी स्पीच की, पर माई फ्रेंड्स मॉक्ड मी, गए या बोंगियाँ मारी हैं तूने, वो सब, पर इट वॉज डिसेंट इंप्रेशन। तो मुझे मेरे टीचर ने कहा कि यार आप सिंगिंग कंपटीशन होस्ट करो, आप डिबेटर भी हो तो आप होस्ट करो सिंगिंग कंपटीशन। अब मुझे याद है 2004 की बात होगी, मैं सिंगिंग कंपटीशन होस्ट कर रहा था, आतिफ वाज पार्टिसिपेटिंग, ही वाज वन ऑफ द कंटेस्टेंट, गौहर वाज पार्टिसिपेटिंग, बिकॉज वी ऑल वेंट टू द सेम यूनिवर्सिटी। तो अब मुझे बताया गया कि जी जज नहीं आ रहे, और कुछ आधा घंटा जज डिले हैं, और बहुत क्राउड जो है वो ओवर हुआ हुआ था, तो आप कुछ गा दो। तो मैंने कहा सर मैं किस तरह, मैं बातों से 10-15 मिनट ही रोक सकता हूँ, उसके बाद तो पीपल वांट टू लिसन टू म्यूजिक। अच्छा, सो व्हाट हैपेंड वाज, मैंने बातें बातें करते करते जब बहुत ज़्यादा हो गया, तो मैंने सबसे बोला कि यार अच्छा, अब बिकॉज दे न्यू मी, मैं जेंटलमैन ऑफ द इवनिंग बना था, तो थोड़ा कॉलेज में मुझे जानते थे सारे लोग, मैंने गाना गा दिया, भीगी भीगी रातों में फिर तुम आना। अब नेक्स्ट डे एवरीवन वुड कम टू मी एंड से कि यार क्या गाना गाया तूने, कर मजा आ गया यार, बहुत अच्छा था, तू पार्टिसिपेट क्यों नहीं करता सिंगिंग कंपटीशन में, तू होस्ट क्यों कर रहा था? तो ये कहां से था, वेयर वर यू सिंगिंग क्वाइटली? आई वाज नॉट सिंगिंग बाथरूम में, या कहीं भी नहीं, बहनों को सुनाते थे? कहीं भी नहीं, कहीं कुछ नहीं था, अम्मी को कभी नहीं गा के सुनाया था, कभी नहीं किसी को। तो ये कहां से याद आ गया गाना? कुछ बस वो सिचुएशन ऐसी बनी कि मुझे, मैं 10-15 मिनट तक तो लोगों को बातों में फंसाता रहा, फिर एकदम सर ने आया यार गाना गा दो जल्दी से, कोई ये लोग इस तरह नहीं बाज आएंगे। तो मैंने कहा मैं गाना गाऊंगा, और ऑर्केस्ट्रा था पीछे, मैंने उन्हें कहा कि क्या बजा सकते हैं, क्या बजा सकते हैं। तो सारी जिंदगी ये वाला गाना बहुत इन्फ्लुएंस करता था मुझे, मैंने उससे कहा भीगी भीगी रात हूं, गा दिया गाना। एंड यू रिमेंबर द लिरिक्स? यस आई रिमेंबर, बिकॉज आई वाज वेरी फॉन्ड ऑफ दैट सॉन्ग। वो गाना आई थिंक कभी तन्हाई में भी नहीं गाया, नहीं कभी चांद को देखकर भी नहीं, पहली दफा लाइफ में स्टेज पे गाया था, इससे पहले नहीं गाया था। मुझे लगता था मैं बहुत बुरा सिंगर हूँ, फिर जब गाया तो सबने कहा कि यार नॉट बैड, तूने तो बहुत अच्छा गाया कल। टीचर्स ने स्पेशली एक दो ने कहा कि बहुत अच्छा गाया तूने, अगले सिंगिंग कॉम्पिटिशन में कंटेस्टेंट आना है। मैंने कहा नहीं, कंटेस्टेंट तो नहीं, आई एम अ वेरी टेरेबल सिंगर, बट ये होस्टिंग ठीक है। तो फिर होता क्या था, मैं होस्ट करता था, गा लेता था, होस्ट करता था, गा, इस तरह चलता रहा।
और आहिस्ता आहिस्ता मैं हमारी जो सोसाइटी और ये इनका कभी दिल तुम्हारा दिल नहीं किया कि वो जल का हिस्सा बन जाओ या नहीं कभी भी नहीं मैं दे बोथ ग्रू अप इन फ्रंट ऑफ मी दोस्ती भी थी सब कुछ था फिर वो उस टाइम पे स्प्लिट भी इनका हो गया सब कुछ पर कभी मुझे ये उस टाइम पे आपा चाहत नहीं थी कि मैं गाना गाना शुरू बैंड की नहीं हो रही थी चाहत कि मैं अभी बैंड बना लूँ वो किस तरह हुई कि इसी यूनिवर्सिटी के फेज के अंदर मेरी आतिफ से बहुत दोस्ती थी तो उस टाइम पे जल टूट गया हुआ था एंड आतिफ के साथ जो गौहर प्ले करता था और दो लड़के और थे जिनका नाम था हैदर और उमर और वो 12-14 साल के लड़के थे बहुत यंग बॉयज थे वो दोनों तो आतिफ उनके साथ प्ले करना शुरू हो गया हुआ था और वो दोनों जो थे उनको ये लग रहा था कि अब जल हम बन चुके हैं बट एक्चुअली एट द एंड ऑफ द डे इट वुड हैव बीन आतिफ जल नहीं बनना था तो मेरी उनसे भी दोस्ती थी तो फिर उन्होंने मुझे कहा कि यार हमें तो नहीं लगता कोई हमारा यहाँ पे कुछ स्कोप बन रहा है हम अपना बैंड बना लेते हैं हम मिलके आपस में तो मैंने कहा यार मैं तो बहुत बुरा गाता हूँ आई एम अ वेरी एवरेज सिंगर हमारा क्या ऐसा सेलिंग पॉइंट यूएसपी क्या होगा यू गाइज आर वेरी यंग नॉर्मल गिटारिस्ट हो मेरी तो मतलब मुझे ऐसे लगता था कि आई कैन बी ए गुड होस्ट बट मैं सोचता था मैं टेलीविजन टाइप कोई शो होस्ट कर लूँ पर गाना मेरे बस की बात नहीं है उन्होंने कहा नहीं वील डू इट वील डू इट सो वी मेड अ सॉन्ग हमने एक गाना बनाया नॉट तो फिर आओ एक और गाना था हमने गाना बनाया वो हमने रिकॉर्ड किया उस टाइम पे आपा ये वेबसाइट्स और फोरम्स पे बड़े पॉपुलर होते थे गाने तो अंडरग्राउंड में दैट सॉन्ग गॉट पॉपुलर लोगों ने सुना उस गाने को लोगों को पसंद आया यादें था उस गाने का नाम और हमें कुछ 10-10, 15-15 हज़ार के कॉन्सर्ट्स भी मिलने शुरू हो गए तो हम बड़े खुश हुए कि यार अभी हम पढ़ ही रहे थे तो साथ ही ये भी स्टोरी शुरू हो गई गॉट रियली हैप्पी उस टाइम पे मैंने मुझे किसी ने गिटार गिफ्ट किया एक्चुअली मुझे भी नहीं गिफ्ट किया मेरा एक दोस्त था वो बजाता था तो वो बाहर जा रहा था पढ़ने वो घर आया तो मेरी बड़ी बहन को बहुत शौक था तो आपा ने उसे कहा कि यार अहमद तुम ये गिटार मुझे दे जाओ तुम तो कैनेडा पढ़ने जा रहे हो अहमद ने वो आपा को गिटार गिफ्ट कर दिया अब मैंने कहीं से किसी से पूछ के कि कॉर्ड्स क्या होती हैं उस पर बजाना शुरू किया भीगी भीगी रातों में क्योंकि मेरे सारा इन्फ्लुएंस म्यूज़िक का वही गाना था उस गाने को आपा बजाते बजाते भीगी भीगी रातों में आई मेड अ सॉन्ग से तो फिर आओ मुझको सताओ एंड इवन दैट सॉन्ग जस्ट लाइक मुझे आज भी कोई पूछता है तुमने किस तरह लिखा था मैंने ही लिखा था इट जस्ट हैपेंड मतलब होता है ना आप एक गाना गा रहे हो भीगी भीगी रातों में फिर तुम आओ ना करते करते तो फिर आओ इट जस्ट हैपेंड टू मी तो मैंने मैं अपने बैंड के पास गया तो नहीं गए थे डर गया था मैं कि ये क्या हुआ अच्छा मैं जब अपने बैंड के पास गया तो उन्होंने मुझे कहा कितना बुरा गाना बनाया तूने इतना बुरा गाना ये क्या बात हुई तो फिर आओ मुझको सताओ मुझको रलाओ लोग तो बोलेंगे कि पूरे आओ मुझे ना सताओ मैंने कहा ये तो फिर आओ मुझको ना सताओ जो है तो हर बंदा गा सकता है ना और बता बोल सकता है ये वो हाइट है रिलेशनशिप की व्हेन यू जस्ट वांट समवन टू कम एंड डू व्हाटएवर दे वांट सो यू जस्ट वांट देम टू कम बैक वो कहता है कौन लड़की और कोई लड़की नहीं थी उस वक्त मेरी लाइफ में मतलब थी एक लड़की मगर इतना सीरियस कुछ नहीं था कि उसके पीछे गाना बन जाए और कोई ब्रेकअप भी नहीं हुआ था अब वो जब ये गाना बना तो इन्होंने कहा हमने तो नहीं गाना रिकॉर्ड करना है तो बहुत बुरा गाना है जिस कमरे में आप हम जैम करते थे उसकी दीवार पे मैंने 2005 में आज तक लिखा हुआ उस दीवार पे लिखा था कि ये गाना हम लोगों की ज़िंदगी बदलेगा एंड देन वी दे डिड नॉट रिकॉर्ड द सॉन्ग मैंने खुद किसी के पास जाके एक ऑर्डनरी स्टूडियो में 2500 to 3000 रुपये दे के वो गाना रिकॉर्ड किया और सिर्फ एक पियानो के ऊपर और हमने इंटरनेट पर रिलीज़ कर दिया अब वो गाना इंटरनेट पे रिलीज हुआ तो ये लोग मेरा मजाक उड़ाते थे अच्छा क्योंकि हम रॉक बैंड बनना चाहते थे ना बहुत आपको होता ना वो कूल लड़के जो होते हैं कि हेड बैंग और ये सब वो गाना जब इंटरनेट पे रिलीज हुआ तो मुझे कोई 25-30 दिन बाद एक दिन कॉल आई मैं गाड़ी चला रहा था कि जी मुस्तफ़ा बात कर रहे हैं आप मैं इंडिया से बात कर रहा हूँ ये और महेश भट्ट साहब आपसे बात करना चाहते हैं तो मुझे लगा कि किसी ने प्रॉब्ली कोई जोक कर रहा है मैंने सोचा कराएं बात तो उन्होंने कहा जी वो आपको कॉल करेंगे थोड़ी देर बाद उनका कॉल आया उनकी ही आवाज़ थी उनका कि हमने आपका गाना सुना और हमारी फिल्म इसके बगैर अधूरी है ये गाना ही उस फिल्म को कंप्लीट करता है हमारी फिल्म बहुत अरसे से अधूरी थी हमने ये गाना सुना तो हमें फिल्म की क्लोजिंग मिल गई आप इंडिया कब आ सकते हैं तो अब पहले मुझे इस बात को डाइजेस्ट करना भी मेरे लिए बड़ा मुश्किल था क्योंकि मैंने अभी अपना कैरियर शुरू ही नहीं किया था मैं तो शेयर किया था सबसे पहले ये बात हाँ बैंड से आई कॉल्ड देम के I told you this song is going to be a good song, so हम इंडिया जा रहे हैं रिकॉर्ड करने कोई नहीं मानता था जब इवन के मेरे लिए भी इस बात को उस वक्त डाइजेस्ट करना बहुत मुश्किल था क्योंकि आपा मैंने कुछ पाकिस्तान में गाया नहीं हुआ था एक अंडरग्राउंड बैंड थे हम जो 15,000 रुपये में कॉन्सर्ट करते थे और ई पी और ये सब लोग जब
शोज करते तो हम इनको ओपन किया करते थे, तो इवन समटाइम्स ऐसा होता था, बोलते थे कोई बात नहीं हमें पैसे नहीं चाहिए, बट वी वॉन्ट टू परफॉर्म बिकॉज हम इन्जॉय करते थे वो. और कभी भी ये मकसद नहीं था कि म्यूजिक करना है उस वक्त तक जब तक वो इंडिया से कॉल. तो करियर क्या बन रहा था? कि अभी मैं एनसीए जाने लगा था मल्टीमीडिया में मास्टर्स करना. अच्छा. तो करियर उस साइड पे जा रहा था. ठीक है. कि अब्बू ने कहा था देखो म्यूजिक करना है, जो दिल करता है करो, पर मास्टर्स की डिग्री और बैचलर्स की डिग्री मुझे चाहिए, पढ़ाई खत्म करो, जो दिल करता है करो. एनी हैड अ गुड बिजनेस, सो एट द बैक ऑफ माई माइंड ये मेरे जहन में हमेशा था कि यार ठीक है, अगर लेट्स से मेरे लिए कुछ वर्कआउट नहीं करता तो आई गो टू डैड्स ऑफिस. पर मुझे वो डैड्स ऑफिस मेरा लास्ट रिजॉर्ट था. मैं चाहता था, मैं आप मानेंगे नहीं, मैं आज तक अपने फादर के ऑफिस नहीं गया. आई हैव नॉट सीन माई फादर्स ऑफिस टिल डेट. मुझे बस हमेशा से था कि मैं खुद कुछ बनूं, कि मैंने खुद कुछ करना है. मैं क्या अब्बू को जाके बोलूं मैं आपके ऑफिस आ गया हूं और अब मैं सीईओ बन गया हूं, वो वाला पाथ मुझे बहुत अजीब सा लगता था कि मैंने ये पाथ नहीं लेना. मैं कम कर लूंगा मगर अपना होना चाहिए मेरा. तो वो जब इंडिया से कॉल आई तो समझ ही नहीं आई उससे कुछ. अम्मी को बताया, इधर उधर सबको बताया, आधे लोग तो बोलेंगे यार मजाक कर रहा है, किस तरह हो सकता है. अब्बू का क्या रिएक्शन था? अब्बू का रिएक्शन बहुत, अब्बू को बताया नहीं कि मैं इंडिया जा रहा हूँ. अब्बू सब इंग्लैंड थे, अब्बू को इंडिया से आके बताया था कि इंडिया चला गया वो. अच्छा, वो थ्रू आउट दिस टाइम वो बहुत इग्नोर करते थे सारी चीज़ को, कि जैम भी हो रहा है या शो भी हो रहा है, तो ही वुड जस्ट टर्न अ ब्लाइंड आई टू इट कि हाँ हो रहा है, आई एम नॉट बॉदर. हाँ, उनका ये रिएक्शन रहता था हमेशा से. फिर हुआ ये कि हम इंडिया गए. जब इंडिया गए तो उनके साथ मुलाकात हुई महेश भट्ट के साथ, और मुझे पता चला कि ये लोग तो पाकिस्तानी म्यूज़िक को बहुत पसंद करते हैं. मैंने उनसे पूछा क्या वजह है कि आप इतने बड़े बड़े सिंगर्स हैं इंडिया में, और अगर आप प्रोफेशनली उन लोगों को देखें और टेक्निकली उनके सिंगर्स देखें तो दे आर फार अहेड. टेक्निकली तो वो बहुत बेहतर है, क्योंकि वो तो 3-4 साल के बच्चे को बिठा देते हैं बाजे के ऊपर. तो मुझे आज तक आपा उनकी बात याद है, उन्होंने कहा कि जो ये लफ्ज़ों की अदायगी है ना जो ये तुम लोग गाते हो, और दूसरा मुझे याद है उन्होंने कहा कि हमारे सिंगर्स जो है ना वो गले से गाते हैं, तुम लोग दिल से गाते हो, ये चीज़ हमें पसंद है. और ये मुझे आज तक उनकी बात याद है, विच इज़ वेरी ट्रू, क्योंकि वी नेवर मेक म्यूजिक. ये जो जितने भी बैंड्स हैं, बीट आतिफ, गौहर, हम लोग, ये जो हमारी वाली जो एज थी, हम में से कोई भी बंदा फिल्मों में डेब्यू करने के लिए गाने नहीं बनाता था. हम सब गिटार पकड़ के अपने लिए गाने बनाते थे. ये जितने वो फेज था गानों का, ये कोई इसलिए नहीं था कि यार मुझे एक रिकॉर्ड डील मिल जाए, यार मैं शाहरुख खान के लिए गा लूँ. नहीं नहीं नहीं, हम लोग अपने लिए बनाते थे गाने, और वो इसीलिए इतने पॉपुलर हो जाते थे. तो अनफॉर्चुनेटली जो म्यूजिक हम कहते हैं ना आज बहुत पाकिस्तान का डाउन हो गया, उसकी रीज़न ये बिकॉज एवरी वन वॉन्ट्स टू डेब्यू इन द फिल्म. अब हर किसी को वो वाला पाथ लेना कि यार मैं फिल्म में गा लूँ, मैं इंडिया से गा लूँ. अच्छा, बैक टू द स्टोरी, हम इकट्ठे बैठे, उन्हें एल्बम सुनाई, तो फिर आओ ही गाने गए थे, तो उन्होंने कहा अपनी आप बाकी एल्बम सुनाए. बाकी एल्बम सुनाई तो उन्होंने कहा कि ये गाना भी बहुत अच्छा है, तेरा मेरा रिश्ता पुराना. वो एल्बम में आपका एक इंस्ट्रूमेंटल था गाना, उसके लिरिक्स नहीं थे, और वो तेरा मेरा रिश्ता पुराना भी नहीं था. वो मैंने वैसे ही मेरे दिमाग में एक मेलोडी थी, आना जाना ना कर दीवाना, एक थॉट थी मेरे जहन में जिस पे मैं गाना बनाना चाहता था, पर वो कभी बन ही नहीं पाया. तो मैंने बैंड से बोला कि यार बजाय इसके कि हम इसको एल्बम को जा लेने दें, हम एक इंस्ट्रूमेंटल बनाते हैं जिसमें गिटार बजता है, पियानो बजता है, पर जब कोरस आता था ना तो मैं सिर्फ एक लाइन गाता था, आना जाना ना कर दीवाना, सिर्फ इस थॉट पे गाना छोड़ देते हैं. एक टीजर होगा नेक्स्ट एल्बम में, वील परसू द सॉन्ग, पर ये थॉट मैं जाने नहीं देना चाहता. अब उन्होंने जब पूरी एल्बम सुनी तो मैंने ये वाला गाना प्ले ही नहीं किया, तो उन्होंने कहा बस ये गाने थे आपके. मैंने कहा जी एक और इंस्ट्रूमेंटल है. मैंने कहा जी वो इंस्ट्रूमेंटल है. उन्होंने कहा प्ले करें. अब वो गाना प्ले हुआ, म्यूजिक चलते चलते जिस तरह ही ये लाइन आई ना, आना जाना, सो ही लुक्ड एट मी एंड ही सेड दैट्स आवर सेकंड सॉन्ग. अब हमें समझ ही नहीं आई, और हम बच्चे थे बड़े छोटे से उस टाइम पे, 2005-06 में, कुछ एक्सपोजर भी कुछ नहीं था, और मेरा तो मीडिया का कोई एक्सपोजर नहीं था ना. मैं कभी किसी चैनल पे गया था ना, मेरी कोई गैदरिंग थी जहाँ पे मीडिया वाले लोग थे. तो फॉर मी और मेरे लिए इस तरह के लोगों में बैठ के फिल्मों की बातें करना, मुझे तो समझ ही नहीं आती थी कि रिएक्शन क्या होना चाहिए मेरा. सो ही सेड कि दिस इज़ आर सेकेंड सॉन्ग. तो मैंने और बैंड मेम्बर्स ने हमने अपनी एक दूसरे की शक्ल देखी, तो हमने कहा ठीक है, व्हाट एल्स डू वी से देयर, राइट, या दैट्स फाइन, इट्स ओके, ठीक है, बट सर ये गाना कंप्लीट करना है अभी. हमने उनका हम कर लेंगे कंप्लीट, कोई बात नहीं. अच्छा, फिर हम पाकिस्तान वापस आ गए, उन्होंने कहा कि हम ये दोनों गाने स्ट्रक्चर करेंगे, रेडी करेंगे, और फिर वील गेट बैक टू यू. तो फिर आओ उन्होंने बहुत लोगों से ट्राई करवाया म्यूजिकली, उनसे कभी बन ही नहीं पाया. सो इवेंचुअली दे केम बैक टू अस एंड सेड जो आपका ओरिजिनल वर्जन है हम वही लेके चलेंगे. वो उनसे कभी म्यूजिक बन ही नहीं पाया था.
आना जाना ना कर दीवाना को उन्होंने चेंज किया तेरा मेरा रिश्ता पुराना, वो उनके लिरिक्स थे। और जब वो मेरे पास पहली दफ़ा लिरिक्स लेके आए तो मेरे अब मेरे जहन में वो थॉट कुछ और था ना, आना जाना ना कर दीवाना। तो जब उन्होंने मुझे ये लिरिक्स बताए तो मैं पुट ऑफ हो गया था एकदम। मैंने कहा सर ये मेरा गाना ही नहीं है, मैंने तो लिखा ही कुछ और था, मेरी तो थॉट ही कुछ और थी। तेरा मेरा रिश्ता पुराना तो यू नो इट डजंट जस्टिफाई माई इमोशन फॉर द सॉन्ग। सो आई रिमेंबर ही कॉल्ड मी एंड सेड कि आपको पता है तेरा मेरा रिश्ता पुराना किसको कह रहा है वो फिल्म में, ये खुदा को कह रहा है। तो वो खुदा से दूर जा चुका है और वो खुदा के पास वापस घर में जाता है और बोलता है कि तेरा मेरा रिश्ता पुराना। सो इट्स नॉट फॉर अ गर्ल। सो दैट हैड लेफ्ट एन इम्प्रेशन ऑन मी एज वेल कि अच्छा ओके दिस नाउ जस्टिफाइज। फिर उन्होंने मुझे जब भेजा भी तो वो इतना खूबसूरत लग रहा था तेरा मेरा रिश्ता पुराना कि वी डिडंट वांट टू से नो टू इट। फिर हम इंडिया गए, उन्होंने वीडियो शूट किया उसका, वापस आए पाकिस्तान तो लाइफ ही बदली हुई थी जब वो गाने रिलीज हुए। वी कुड नॉट बिलीव कि यार एकदम इतना चेंज हो सकता है सब कुछ। मैं तब NCA में था और मैंने मास्टर्स इन मल्टीमीडिया शुरू कर दिया हुआ था। फाइनल प्रोजेक्ट के पास था पर वो मैं नहीं कर पाया था फिर बिकॉज वी गॉट सो बिजी, कभी इधर कभी उधर, वी यूज टू गो इंडिया लॉट, पूरी दुनिया फिरना शुरू हो गए उस गानों उन गानों की वजह से। फिर वो कभी डिग्री कंप्लीट नहीं। तो क्या करोगे? करना चाहता हूँ मैं। वापस जाओगे? I want to go। एक सेमेस्टर रह गया। मेरा फाइनल प्रोजेक्ट रहता है। फाइनल प्रोजेक्ट रहता है। उसके लिए मैं वाकई जाना चाहता हूँ। तो फिर क्यों नहीं जाते? अब नहीं टाइम क्या करें, इतना टाइम तो निकाला जाएगा। बिल्कुल, मैं जब भी बात करता हूँ जाने की तो मेरे बैंड को लगता है कि 6 महीने फाके आने वाले तो वो कहते हैं नहीं प्लीज अभी नहीं, अगले 6 महीने। आप सोचे मुझे आई कैरिड हर्निया इन माई बॉडी फॉर 12 ईयर्स, आई डिड नॉट ऑपरेट इट बिकॉज मुझे एक तो ऑपरेशन और चीज़ों से डर बहुत लगता है। मैं जब भी जाने की बात करता था लोग मुझे कहते थे यार 6 महीने हम क्या करेंगे, 3 महीने हम क्या करें। फाइनली लास्ट ईयर सितंबर में मैंने कहा मैं करूँगा ऑपरेट बिकॉज इट टू मच हो गया था मेरे लिए। और इट केम टू अ पॉइंट कि हम लोग एक दफ़ा शो कर रहे थे रहीम यार खान में और मुझे इतनी सवेयर दर्द शुरू हो गई थी दैट आई फेल ऑन द ग्राउंड। तो मैंने उन्हें बोला कि यार अनफॉर्चुनेटली अगर हम किसी इस तरह की जगह पे हों जहाँ मुझे मेडिकल असिस्टेंस ही ना मिल पाए इस तरह के किसी रिमोट एरिया में तो बहुत प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है, लेट्स गेट डन विद दिस वन। 2-3 महीने जो है हम कॉम्प्रोमाइज़ कर लेंगे शोज़ के ऊपर। लकीली वी डू अ लॉट ऑफ शोज़ आप लाइक वी प्रेटी मच एवरी वीकेंड, माशाल्लाह माशाल्लाह अल्लाह का बहुत शुक्र है। आई ऑलवेज मेक श्योर कि अगर मेरा कोई दोस्त किसी प्रॉब्लम में है तो सारे ग्रुप में मैं उसकी हेल्प करूंगा। लड़के वही हैं, बैंड मेंबर सारे वही हैं। अच्छा आप हम 4 लोगों ने शुरू किया था, हैदर, उमर, जवाद और मैंने। उमर सबसे पहले जवाद छोड़ के गया था खुद, उसने कमाल इंसान था वो, मुझे आज तक उसकी बात याद है। उसने कहा यार तुम लोग लाइफ के साथ बहुत बेहतर म्यूजिशियंस बनते जा रहे हो, तुम लोग प्रैक्टिस करते हो, मैं साथ जॉब भी करता हूँ और मैं प्रैक्टिस नहीं करता। अब हम जब स्टेज पे जाते हैं ना तो मैं वीक लिंक हूँ बैंड में एंड आई डोंट वांट दैट टू हैपन एंड ही वाज सो ऑनेस्ट अबाउट इट एंड ही लेफ्ट द बैंड एंड आई हैव अ सो फिर तीन रह गए। तुमने कभी सोचा है कि इतना जब इंसान हो जाता है सक्सेसफुल तो इंसान बदल भी तो जाता है, तुम बदल गए हो? आप मेरे बैंड मेंबर्स इस बात का बेहतर जवाब दे सकते हैं पर क्या किया है तुम्हारे लिए स्टारडम ने? मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपने स्टारडम के बाद, मेरे दोस्तों का भी ये मानना है कि मैंने अपने स्टारडम के बाद, एक साइड होती है कि आप अपने दोस्तों से दूर हो जाते हो और यू डोंट केयर फॉर एनीवन बिकॉज नाउ यू आर द स्टार इन द फैमिली एंड इन द फ्रेंड सर्कल। पर ये वो लोग बेहतर बता सकते हैं पर व्हाट आई हैव रियलाइज्ड ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इज के मैं दूसरी साइड पे चला गया। मैं अपने ग्रुप में अथॉरिटेटिव सबसे ज़्यादा मैं ही, पर आई विल ऑलवेज मेक श्योर कि अगर मेरा कोई दोस्त किसी प्रॉब्लम में है तो सारे ग्रुप में मैं उसकी हेल्प करूँगा। मेरा बैंड मेंबर किसी प्रॉब्लम में है तो मैं हेल्प करूँगा, ये नहीं होगा कि सारे कलेक्टिवली हेल्प करेंगे। सो आई हैव टेकन दैट बर्डन ऑन मी दैट इफ़ समवन इज़ इन अ प्रॉब्लम बी whatever kind of problem, emotional problem hai, financial problem hai, I am the one who will take care of it. Kyunki Allah Taala ne agar mujhe ek position pe pahuncha diya to I think itna mera haq banta hai ki main uska return ye karu. Seriously? Ji. To behtar insaan ho gaye. Bahut behtar. Gussa aata hai? Pehle bahut aata tha, abhi bahut aata hai. Kis baat pe gussa aata hai? Mujhse aapka jhoot nahi bardasht hota. Ek mujhse jhoot nahi bardasht hota aur ek mujhse एक चीज़ जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगता है मैं आज तक बहुत कम कामयाब, क्योंकि यह मुझसे जाके
لوگوں سے وہ وہ حرکتیں نہیں ہوتی مجھ سے آپ کہ آپ کیا بات ہے آپ کی واہ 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 سر آپ کی وہ فلم ڈرامہ آپ جیسا کوئی بھی آئی کانٹ ڈو اٹ. میرا بہت سیدھا سا مجھے ایسا لگتا ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو آرٹسٹ بنایا اور آپ کو ایک ایبلٹی دی ہے تو آپ کو اس میں تو آنیسٹی کو سب سے پہلے رکھنا چاہیے بفور اینی منی اور اسٹارڈم اور اینی تھنگ. اگر کسی کا گانا اچھا ہے میں کبھی ہیزیٹیٹ نہیں کرتا. آئی ٹیل دیم اسٹریٹ کیا بات ہے مزہ آ گیا. نہیں اچھا جس طرح آشیقی 2 کا ایک بہت پاپولر گانا ہے کیونکہ تم ہی ہو. اب دا ڈائریکٹر آف دا فلم از اے ویری ڈیئر فرینڈ آف مائن موہت سوری. آوارہ پن اسی کی فلم تھی اور میں نے اس کے لیے بے شمار فلموں میں گایا. تو جب اس نے مجھے پہلی دفعہ وہ گانا سنایا تو مجھے بہت برا لگا وہ گانا. اس کا یار بہت فلیٹ گانا ہے تو گانا پک اپ ہی نہیں کرتا کہیں, ایک ہی جگہ پہ چلتا رہتا ہے ایک ہی پیس پہ. آئی واز ویری آنیسٹ اباؤٹ اٹ. میں نے اسے کہا ٹھیک گانا ہے قسمت میں تھا وہ گانا چلنا, وہ گانا از آل اوور دا پلیس. تو کئی دفعہ لوگ, اب وہ دوست تھا وہ اس بات سے افینڈ نہیں ہوا, پر کئی دفعہ لوگ اس بات سے افینڈ ہو جاتے ہیں. مجھ سے یہ کبھی بھی نہیں آپا ہو سکتا کہ اب اگر میں آپ کو آ کے بولوں آپا کیا بات ہے وہ تو ڈرامہ تھا آپ کا میں نے دیکھا ہی نہیں ہوا, میں کیوں آپ سے جھوٹ بولوں. آئی کانٹ ڈو اٹ رائٹ. میں اور میں آنیسٹلی آپ کے ساتھ بیٹھا ہوں, میں ڈرامے نہیں دیکھتا, میں نے نہیں دیکھا کوئی آپ کا ڈرامہ. یہ شو دیکھا اور مجھے بہت پسند ہے. میں آپ کو آنیسٹلی آئی وانٹیڈ ٹو بی آن دس شو, مائی سسٹرز وانٹیڈ می ٹو بی آن دس شو. سو آئی ٹولڈ مائی ٹیم, آئی سیڈ لک آئی وانٹ ٹو گو ٹو دیٹ شو بیکاز آئی ایم فرسٹ آئی ایم ویری فاؤنڈ آف ہر, سیکنڈلی دا شو از امیزنگ. پر میں اگر آپ سے آ کے بولوں کہ یار آپا آپ کے وہ ڈرامے بھی میں نے دیکھے, مجھ سے نہیں ہوتا آپا. میں یہ نہیں کر سکتا اور اسی وجہ سے میں پاکستان میں کام نہیں کرتا زیادہ, کیونکہ مجھے میرا مینیجر بولتا ہے یار اس پارٹی پہ جانا ہے. آئی ایم ناٹ اے پارٹی پرسن, آئی ڈونٹ گو ٹو پارٹیز, یو ول نیور سی می آن اے پارٹی. آئی کانٹ واک ان ٹو اے پارٹی بیکاز آئی تھنک آئی ڈونٹ مائنڈ پیپل اور فرینڈس گیٹنگ ٹوگیدر ایٹ مائی پلیس اور سم ونس پلیس اینڈ ہینگ آؤٹ جہاں کانورسیشن اچھی ہو رہی ہے جہاں بات ہو رہی ہو, پر آئی کانٹ واک ان ٹو سم ونس ہاؤس اینڈ پریٹینڈ ٹو بی اے سیلیبریٹی اینڈ واک اراؤنڈ ان دیٹ. کیا ہو شائے ہو کے نہیں آپا شائے تنہائی پسند ہو؟ نہیں بالکل بھی نہیں. You enjoy your company. بالکل بھی نہیں ہو, وہ بھی نہیں ہو, بالکل بھی نہیں ہو. آئی لائک ٹو نو پیپل, مجھے دوستی یاری کرنا بہت, میرے بے شمار دوست ہیں پوری دنیا میں. پر وہ جو ایک کانسیپٹ ہے نا یہاں پہ آپا پارٹی کا یا کٹھے ہونے کا, جو بھی ہم اس کو لفظ بولنا چاہیں, وہ اس وہ ہے کہ سوشلائز کرو. کیوں؟ تاکہ کام ملے. مجھ سے وہ نہیں ہوتا. سو اف مائی مینیجر ٹیلز می اس گھر میں جانا ہے یا اس جگہ جانا ہے ہمیں فائدہ ہوگا, آئی کانٹ گو. نہیں پر جو تمہارے ہے, جو تمہارے لیے لکھا گیا وہ تمہیں مل جائے گا. وہ بالکل, وہ جائے بغیر بھی ملے گا. میں کبھی مہیش بھٹ کے گھر پہ جا کے پارٹی تو نہیں کر رہا تھا, میں نے تو کبھی بھی نہیں کی تھی. وہ تو اللہ تعالیٰ نے لکھا ہوا تھا, اٹ واز باؤنڈ ٹو ہیپن, اٹ ہیپنڈ. میں تو ایئر فورس کے خواب سے جائی بیٹھا تھا. ابو کا کیا ریئیکشن ہے اب؟ اچھا ابو اس کے بعد پھر, ہاں ابو کا بڑا مزیدار یہ تھا کہ پھر وہ بلائنڈ آئی رہی. پھر ایک دن میں نے ان کا ڈرار کھولا تو اندر اخباروں کی کلپ اور کٹنگ شٹنگ پڑی ہوئی تھی ساری, میرے جو میرے آتے تھے انڈیا جب گئے اور سارا آرٹیکلس وغیرہ. سو آئی واز ویری ہیپی اباؤٹ اٹ. ان کا بہت آج تک نیوٹرل ہے, بہت نیوٹرل ہے. وہ مجھے کبھی یہ نہیں بولیں گے کہ کیا کمال تم نے ماشاء اللہ اچیو کر لیا ہے. وہ زیادہ سے زیادہ بولیں گے یار میرے دوست کے بیٹے کی شادی ہے, وہاں جانا ہے, یہ کرنا ہے, اپنا وہ رکھتے ہیں اسٹریچر کے باپ میں ہی ہوں اس گھر میں باپ. دل میں خواہش ہے کہ ابو سے شاباشی لینی ہے. ابو نے میرے خیال سے امپورٹنٹ ہے ابو کی شاباشی. نہیں آپا ان کی شاباشی یہ ہے کہ مجھے لگتا ہے ان کی شاباشی یہ ہے کہ وہ مجھے اب منع نہیں کرتے میوزک کرنے سے. سو ہی از ایکسیپٹڈ. امی بہت خوش ہیں, شی از آلویز ویری ہیپی. امی کی بس امی کا ایک گلہ ہے کہ تم ڈراموں میں کیوں نہیں گاتے, کیونکہ امی دیکھتی ڈرامے, امی انڈین فلمیں نہیں دیکھتی. میں نے کبھی وہ مجھ سے گواتے نہیں ہیں, میں کیا کروں, میں زبردستی تو نہیں جا کے کہہ سکتا میں نے آپ کا ڈرامہ گانا ہے. لیکن یس امی ماشاء اللہ شی از ویری ہیپی. پہلی محبت کب ہوئی تھی؟ پہلی محبت آپا ہوئی تھی جو اصل محبت تھی نا, جو جسے محبت کہتے ہیں, کالج میں. کالج میں ہم اکٹھے پڑھتے تھے اور محبت تقریباً محبت تھی. تقریباً محبت بھی ہوتی ہے؟ تقریباً محبت تو بہت ہوتی ہے نا شروع میں. وہ تو جب اصل محبت ہو تو پتہ چلتا ہے کہ شروع والی ساری تقریباً محبتیں تھیں. تو وہ تقریباً محبت تھی, بہت اٹریکٹڈ تھے ایک دوسرے سے, بڑا کچھ تھا. پھر شی وانٹڈ می ٹو گیٹ میرڈ ٹو ہر, آئی ڈنٹ وانٹ گیٹ میرڈ دین. سو میرے لیے ٹو ارلی تھا آپا, وہ میں تب بیچلرس کر رہا تھا. میرے آسان تھا میرے لیے کہ میں ابو کے پیسوں پہ شادی کرتا اور ابو کے بزنس سیٹ اپ کر لیتا. پر میرا بہت ایک کلیئر تھا اپنے ذہن میں ویژن کہ میں نے کچھ پہلے کرنا ہے, ناٹ دیٹ میوزک کرنا,
उस वक्त मेरा म्यूज़िक शुरू नहीं हुआ था जब मोहब्बत वाली सिनेरियो बना था, पर कुछ करना है। ये नहीं हो सकता कि अब्बू को जाके बोलूँ कि लड़की पसंद आ गई, अब्बू शादी करें, एक गाड़ी लेके दें, घर में ऑफिस में कमरा दे दें, वो मैं चाहता नहीं था। तो आई वॉज़ वेरी ऑनेस्ट टू हर, तो मैंने उसे सीधा बोल दिया कि एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम नो, आई कॉन्ट गेट मैरिड टू यू, आई डू वॉन्ट टू गेट मैरिड टू यू, आई लाइक यू, बट प्रॉब्ली 6-7 ईयर्स फ्रॉम नाउ। और वो भी बहुत ऑनेस्ट लड़की थी, शी कुडंट वेट बिकॉज आपको पता है घर वालों का प्रेशर होता है। तो वो फिर नो रिग्रेट्स, खत्म हो गया। नो रिग्रेट, फिर गाना बना उसके ऊपर? उस पे गाना नहीं बना, नहीं बना, नहीं। दूसरी मोहब्बत पे बना? दूसरी मोहब्बत थोड़ी स्ट्रांग थी। अच्छा, दूसरी मोहब्बत जरा मोहब्बत कह लें या रिलेशनशिप कह लें, वो जरा थोड़ा पॉपुलर भी था रिलेशनशिप, वो थोड़ा ज़्यादा चला भी, लॉट ऑफ पीपल न्यू अबाउट इट। वहाँ भी बस फिर 6-7 साल मांग ली। नहीं, 6-7 साल नहीं, वो थोड़े अच्छा, कम हो गए होंगे, 4 हो गए होंगे। वो अच्छा रिलेशनशिप था आपका, हम दोनों शोबिज से थे, सब कुछ अच्छा था, पर मुझे लगता था वहाँ फैमिलीज की कंपैटिबिलिटी नहीं है, मुझे ऐसा लगता इतना सोचते हो? बिल्कुल बिल्कुल, मेरे आपा जिंदगी में जेन में हमेशा एक बात थी अपनी अम्मी को देख के कि मैंने शादी अगर करनी है तो फिर मैंने सारी जिंदगी निभानी है। ऐसा नहीं हो सकता कि आई विल जस्ट जंप इनटू इट, बिकॉज मैं अपनी ज़िंदगी में अपने माँ बाप को दुख नहीं दे सकता, उसके अलावा सब चीज़ें बाद में आती, पर माँ बाप का दुख आई कांट सी दैट, आई डोंट वांट टू गेट इनटू अ सिचुएशन जहाँ मेरे माँ बाप को कोई दुख पहुँचे। और मुझे ऐसा लगता है कि जब घर टूटता है तो सबसे ज़्यादा माँ बाप इफेक्ट होते हैं, कपल इतना इफेक्ट नहीं होता, आप यंग होते हो, लड़का अपनी ज़िंदगी में, माँ बाप बहुत इफेक्ट होते हैं, या अगर आपकी औलाद हो तो औलाद इफेक्ट होती है। तो मैंने हमेशा से सोचा हुआ था कि माँ बाप को दुख नहीं मिल सकता, शादी डिले हो सकती है, शादी नहीं की जा सकती है, थोड़ा और टाइम लिया जा सकता है, पर वो एक ऐसा था। तो मुझे ऐसे लगता था वहाँ पे हमारी थोड़ा बहुत प्यार था, हम सब दोनों में बहुत रिस्पेक्ट का रिलेशनशिप था, फैमिलीज़ का भी बहुत बहुत रिस्पेक्टफुल फैमिली थी दोनों की, उसकी भी बहुत अच्छा था, पर कंपैटिबिलिटी मुझे लगता था नहीं होगी, तो इस वजह से फिर मैं पीछे हट गया था। एंड आई हैव ऑलवेज बीन वेरी ऑनेस्ट अबाउट इट। सो ये नम फिर एक और दिल तोड़ा जी, एक और दिल तोड़ा और फिर एक गाना बनाया जी इस टाइम पे गाने बनने शुरू हो गए, इधर हो गए हुए थे गाने, पर तब भी मैं बहुत ऑनेस्ट था, मैंने ऐसा नहीं बोला कि कोई और मिल गया मुझे। ये परफेक्ट कब मिला? परफेक्ट जब जिसमें सब कुछ सही हो, ये मिला, ये मोहब्बत मिली। उसके बाद आपा जो तीसरा वाला सिलसिला था ना, जो स्ट्रॉन्ग था, सिलसिले बहुत थे आपको पता है, चलते रहते हैं सिलसिले तो पर जो तीसरा था उसमें वो पहला और आखिरी मेरी ज़िंदगी का सिलसिला था जिसमें मेरा दिल टूटा था, और वो एक वाहिद मेरी ज़िंदगी की लड़की थी जिसके लिए मैंने गाना लिखा था, उसके अलावा मैंने कभी किसी के लिए गाना नहीं लिखा, एक गाना उसके लिए लिखा था, वो भी इसलिए बिकॉज शी, और वो उसके जाने के बाद लिखा था। उस कौन सा गाना था आपा? एक गाना था मैंने मर्डर 3 फिल्म में गाया था, दुनिया के रिश्तों में तो ये होता ही रहा है, लैला और मजनू भी तो एक दूसरे से जुदा है। सो शी वॉन्टेड मी टू मेक ए सॉन्ग जिसमें उसका नाम आता हो, और रिलेशनशिप ख़त्म हो गया था, एंड शी हैड डिसअपीयर्ड ऑन मी, सो शी फेल्ट दैट आई हैव चीटेड ऑन हर व्हेन आई नेवर चीटेड ऑन हर, पर उसको ये लगता था कि मैंने उसे धोखा दिया, और उसने मुझे मौका ही नहीं दिया जस्टिफाई करने का। अब US में रहती थी और वो गायब हो गई, तो फिर मुझे ऐसा, मैं उसको कम अज़ कम बताना चाहता था कि मैंने नहीं चीट किया, Someone has lied to you. तो मैंने आपा ये तब ये गाना लिखा था, ये मेरे दिल का जाना एक आखिरी फैसला है, अब साथ होगा ना तेरा ये दर्द की इंतहा है, था प्यार मेरा तो झूठा सच्चा मगर ये खुदा है, तन्हाइयों में थरोया तब जाके मुझको मिला है। तो फिर दुनिया के रिश्तों में होता रहा है लैला और मजनू भी तो एक दूसरे, तो तब ये लाइनें मैंने लिख के गाना बनाया था टू रीच आउट टू हर, ये बात उस तक पहुँचे, एंड इट डिड रीच आउट टू हर बट इट वॉज टू लेट बाई देन। तो ये एक ये When do you know it is too late? She got married by then. Ah. So I was late. But I delivered my message. I'm sure she knows now that I'd never cheated her. I'm not a cheater. My friends can tell you that. I'm a very blunt and honest person. If I like you, I like. If I don't like you, I don't hang out with you. Or फिर ये किस तरह तासर बन जाता है? देखिए आप वो कि मैं ये नहीं हूँ लेकिन लोग कह रहे हैं कि मैं ये हूँ, ये कैसे बन नहीं, मैंने आपा दो चीज़, एक चीज़ तो जिंदगी में मैंने कभी किसी को शादी के सुहाने सपने नहीं दिखाए,
कभी नहीं दिखाया, मेरे जितने भी ये रिलेशनशिप रहे हैं मैंने कभी ये सुहाने के हम ये बन ये शादी होगी ये, मैं नहीं बनाता वो सुहाने सपने, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है, बहनें मेरी दो राइट, और मुझे ऐसा पता है, मैंने देखा है लोगों को, कि एक लड़की के लिए ये चीज़ बहुत मैटर करती है कि एक दिन उसका घर हो उसके, और जब आप एक पॉपुलैरिटी वाले फेज़ में होते हैं तो पीपल डू गेट अट्रैक्टेड टू यू, पीपल डू वॉन्ट टू बी विद यू, पीपल वॉन्ट टू हैंग आउट विद यू, एंड इवेंचुअली लॉट ऑफ पीपल वॉन्ट गेट मैरिड टू यू, बिकॉज उनको ये लगता है कि एक बहुत खूबसूरत आइडियल लाइफ है ये, गाने गाता है, पार्टी होगी, हम फिरेंगे पूरी दुनिया सब, पर ये नहीं सबको पता कि घरों में मसले तो सेम वही होते हैं, जो एक सिंगर का मसला है वो बैंकर का भी वही मसला है, वो तो सबके सेम होने हैं ना। और मैं कभी किसी को झूठे ख्वाब नहीं दिखा सकता था कि हाँ मैं तुमसे शादी करूंगा एंड देन स्टे इन अ रिलेशनशिप एंड देन बैक आउट, वो मेरे आई एम नॉट दैट काइंड ऑफ पर्सन, तो मेरे लिए बहुत स्ट्रेट होता था बोलना कि हम दोस्त हैं, हाँ शादी अगर होगी तो घर वालों की मर्जी से होगी, मेरे पेरेंट्स की अप्रूवल के बगैर शादी नहीं हो सकती, जब मैंने शादी की भी तो अपने पेरेंट्स के अप्रूवल से शादी की। और दूसरी साइड से प्रॉब्लम ये होता था कि जाहिर बात है लड़की को तो ये लगता है ना कि अगर एक लड़का इस एक्सक्यूज पे जा रहा है तो ही इज ट्राइंग टू चीट, तो फिर ये मोहब्बत ये शादी है या अरेंज मैरिज, ये आप अरेंज इनटू मोहब्बत, तो मोहब्बत पहले हुई थी अरेंज बाद में या अरेंज पहले, मतलब बहन ने मिलवाया और देन मोहब्बत हुई और फिर शादी हो गई। तो मोहब्बत कैसे होगी, क्या चीज़ अच्छी लग गई थी? मुझे ये बहुत अच्छा लगा था कि मुझे आज तक याद है जब पहली दफ़ा हम मिले और सब कुछ हुआ तो उसके बाद बातचीत शुरू हुई, तो कोई तीसरी चौथी दफ़ा बात हो रही थी तो जो मेरी मिसेज है उसने मुझे कहा कि अच्छा आप सिंगर हैं, तो जिस तरह उसने बोला तो मैंने उसे कहा क्या मतलब मैं हूँ सिंगर, ईगो नहीं हट होती, हाँ मैं लेकिन मुझे पहले पता नहीं था आपके बारे में, तो मैंने कहा ये क्या सीन है, ये तो मेरी ईगो हर्ट हो गई बहुत ज़्यादा, तो मैंने उसे कहा आपने कहा अच्छा होता, कई दफ़ा ऐसा होता है कि लोग बोलते हैं यार हम नहीं जानते, कोई ऐसी बात नहीं, तो मैंने कहा मेरे गाने नहीं सुने, कौन सा गाना है, तो फिर आओ, हाँ जी सुना था तेरा मेरा रिश्ता सुना था, तो बहुत कैजुअल था सब राइट, सो शी वॉजेंट इन दैट और टाइप ऑफ फेस कि ओ माई गॉड आई एम विद, अब पता नहीं वो प्रिटेंड हो रहा था कि क्या हो रहा था, बट आई फेल फॉर इट, I immediately fell for it, क्योंकि मेरे साथ थ्रू आउट ये होता आया था कि ओ माई गॉड ओ माई, समझ गया वो वाला, ऑल ऑफ अ सडन एकदम पिक्चर चेंज हुई और मैं उससे इम्प्रेस हो गया कि ओ ये क्या सीन है, इस तरह भी हो सकता है कि किसी ने मुझे डायरेक्टली बोल दिया कि हाँ ठीक है कैजुअली, फिर हम बातचीत करना शुरू हो गए, तो अच्छी बात ये थी कि जो मुझे लगता है सबसे इंपॉर्टेंट था कि स्ट्रेट अवे आई ओपन्ड अप टू हर, आई टोल्ड हर माय, शी डिडंट नो मच अबाउट मी, माय उसको नहीं इतना पता था क्योंकि वो उसका शोबे से कोई इतना था नहीं, दोपहर रहती थी वो, मैंने उसे बता दिया कि ये कुछ मेरा पास्ट है और इन ऑल ऑनेस्टी ये फ्यूचर भी रहेगा, यू कांट रन अवे फ्रॉम योर पास्ट एंड द काइंड ऑफ बिजनेस वी आर इन, डोंट एक्सपेक्ट पीपल टू रन अवे फ्रॉम मी द डे आई गेट मैरिड, दैट keeps on happening every day, you'll get to see, you'll get to know stuff, not that I will intentionally do wrong things, but ye ek aisi industry hai jisme baatein aati rehti hain, rukti nahi hai, hoti rehti hain baatein, aur jab aap itna frequent travel kar rahe ho, naye se naye shehar ja rahe ho to baatein to niklengi, she accepted it, aur jis din hamari shaadi thi us din mujhe sunne mein aaya ki wo jab parlor taiyar ho rahi thi to koi ladki chali gayi meri pictures bhi leke wahan unke paas ke ये देखें आप किससे शादी करनी है वो, एंड शी नेवर टोल्ड मी, हम जब शादी के बाद उमरा करने गए तो उन्होंने मुझे खाना काबा के सामने बात बताई कि आपको पता है कि ये हुआ था शादी वाले दिन, सो शी गेंड अ लॉट ऑफ रिस्पेक्ट देन एज वेल, बट आई थिंक शी द ओनली रीज़न व्हाई आई चोज ओवर एवरीवन एल्स इज बिकॉज शी वाज नेवर स्टार स्टक, उसके जेन में और उसको ये कभी नहीं था कि यार क्या गाने हैं, तारीफ़ वो करती है कि बहुत अच्छा गाए, मगर वो जो एक वो एलिमेंट होता है ना वो नहीं था उसमें, और पास्ट भी उसने स्ट्रेट अवे शी एक्सेप्टेड इट एंड शी सेड आई नो किस तरह होता है सब, तो मुझे ऐसे लगा कि सो आप केयरफुल हो फ्यूचर में, अभी प्रेजेंट एंड फ्यूचर में केयरफुल हो और रहोगे कि उसको हर्ट ना करो, आप मैं बहुत केयरफुल हूँ, ये मेरी बेगम आपको बेहतर बता सकती है, पर वो मुझे एक बात बड़ी मज़ेदार करती है, वो कहती है कि आप इंसान नहीं बन सकते, मुझे पता है आप लड़के जब जैसे मर्जी हो जाए जब यू आर ट्रैवलिंग, नॉट दैट यू चीट, बट आप लोग अपना थोड़ा बहुत करते हो विच इज़ फेयर,
आप यू नो योर लिमिट बट आई थिंक ओवर द पीरियड ऑफ टाइम शी इज रियलाइज बिकॉज ऑफ माशाल्लाह शादी को 3-4 साल हो गए आप हमें फ्लर्ट नहीं बट अच्छा मुझे आई एंजॉय टॉकिंग टू पीपल एंड मुझे अच्छा लगता है समझ रही हैं आप मेरी बात जी, जी, जी. मैं एंजॉय करता हूं मुझे अच्छा लगता है एंड आई कांट चेंज इट मतलब जिस तरह मेरे बैंड मेंबर्स बहुत हंसते हैं मुझे एयर होस्टेस से बात करना बहुत अच्छा लगता है और लोग बहुत माइंड करते हैं बात मतलब मेरा बैंड मेंबर साथ ट्रैवल कर रहा होता है मेरे होस्टेस से खड़ा बात करो तो वो कहते हैं यार आप क्यों आ रहे हो यू वांट टू नो न्यू पीपल यह हां इंट्रीग करते हैं लोग बिल्कुल बिल्कुल किस तरह क्या सोच है क्या सोच है बिल्कुल मुझे अच्छा लगता है उनसे बात करना कई लोगों के लिए वो फ्लर्टेशन होगी पर मैं ऑन रिकॉर्ड बोलता हूँ मुझे एयर होस्टेस से बात मुझे डॉक्टर से बात करना बहुत अच्छा लगता है इफ देयर इज अ लेडी डॉक्टर जिसने वाइट कोट पहना आई वांट टू गेट इनटू अ कन्वर्सेशन विद हर मतलब क्या फैसिनेट करता है वाइट कोट वाइट कोट मुझे बहुत फैसिनेट करता है तो मुझे मेरा दिल करता है कि मैं बात करूँ उनसे जानूँ कि क्या हो रहा है उनकी जिंदगी में और तो जनरली क्या क्वेश्चन होते हैं stereotypical questions होते हैं बस normal no pickup lines ऐसा नहीं कि straight away हरकतें हैं वो नहीं पर एक limit में रह के कि आप कैसा music सुनती हैं और कैसा experience है doctor अगर इंसान हो तो अगर doctor बनता मैं अपनी life में तो आपको क्या लगता है कितना different होता जब musician से है कितनी responsibility है फिर aerosis के साथ भी इस तरह के आप लोग इतना travel करते हैं और ये वो पर ये दो ऐसे लोग हैं जो मुझे थोड़ा अपील करते हैं और मेरी बेगम जानती है बात डन सो मेनी शोज इन इंडिया पूरे इंडिया में कॉन्सर्ट्स किए हैं और हमेशा लोग अनाउंस करते थे कि जी पाकिस्तानी सिंगर मुस्तफा जाहिद पाकिस्तानी बैंड रोज़न तो मेरे लिए तो ये बहुत फख्र की बात है माफ कर देते हो नहीं बहुत मुश्किल से मेरा मैं बदला नहीं लेता बात भी नहीं करता डिसअपीयर हो जाता हूँ आई एम दैट काइंड ऑफ पर्सन अगर इफ समवन हैज डन रॉन्ग टू मी गायब हो जाता हूँ उनकी जिंदगी सॉरी नहीं कह पाते अच्छा माफी मांगना है माफ करना माफ करना पहले था और अब सॉरी करना मैं आई डोंट माइंड अगर मेरी गलती है आई विल वॉक अप टू यू एंड से आई एम सॉरी प्लीज मुझे माफ कर दो मैंने गलत किया सॉरी इज नॉट अ प्रॉब्लम घर भी मेरी लड़ाई हो मैंने जिंदगी में कभी जब बहुत खुश होते हो क्या करते हो पैसे खर्चता हूँ ये मेरा मसला खुशी में मैं पैसे खर्च ही जाता हूँ पागलों की तरह शॉपिंग ऑनलाइन शॉपिंग वैसे शॉपिंग गैजेट्स गाड़ियाँ खुशी में ये हो जाता है मुझे पैसों और जब बहुत दुखी होते हो फिर भी पैसे खर्चता हूँ खुशी पाने के लिए फिर भी गैजेट्स खरीद कभी रोए जी आप किस बात पे अपने बेटे के पीछे कुछ थोड़ा सा एक लड़ाई हुई है मेरी अपनी बेगम से 4 साल में जो लड़ाई जिसे कहते हैं और शी वेंट टू हर पेरेंट्स हाउस एंड माय सन वाज इन विद मी सो दैट वाज वन नाइट व्हेन आई रियलाइज्ड के पैसा गाना गुना सब खत्म हो जाता है आपका उससे आगे कुछ नहीं है एंड दैट वन नाइट आई क्राइड फॉर हिम फिर मनाया मनाया फिर आप गया अगले दिन जाके माफ़ी मांगी गलती भी थी और गलती बिल्कुल थी मेरी गलती थी होता ये कि हम इतना आई डोंट मिक्स माय प्रोफेशनल लाइफ विद माय पर्सनल लाइफ मैं वो आई एम नॉट अ काइंड ऑफ पर्सन जो कि ब्लॉग्स के ऊपर अपनी बेगम के साथ पिक्चर्स पोस्ट करवा रहे हैं पीआर कंपनी है मैं अभी भी ट्रैवल कर रहा हूँ मुझसे नहीं होता है आई डोंट लाइक डूइंग इट मुझे ऐसा लगता है कि आपकी पर्सनल लाइफ हर किसी का ऐसा नहीं कि जो लोग करते हैं वो गलत करते हैं पर मुझे ऐसा लगता है कि मैंने अपनी पर्सनल लाइफ सेपरेट रखनी है तो माय मिसेस शी डजंट शो अप एट माय शोज वंस इन अ वाइल वो आ जाती है बहुत कम बहुत मैंने सेपरेट रखा हुआ तो डाउन द लाइन आपका कुछ ऐसा हो गया कि शी फेल्ट दैट आई एम सो बिजी विद माई लाइफ दैट मैं तो और मैं मैंने रियलाइज़ किया कि ऐसा ही होता था कि हम अब रात को बॉयज़ इकट्ठे होकर फीफा खेलनी शुरू की है तो सुबह 6 बजे तक फीफा खेली जा रहे हैं अब हम असल में लड़कों का मसला ये है कि हम उस शादी वाले मोड में आते ही नहीं हैं हमारे लिए वो जो दोस्तों वाला एक चैप्टर चल रहा होता है ना वो सारी ज़िंदगी चलता रहता है और जितना मर्जी हमारे ऊपर हमारे लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी मुझे ऐसा लगता है मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि अगर मुझे मेरी बेगम बोले ना आप हमें टाइम नहीं देते तो मेरा काउंटर होता है कि यार सब कुछ तो है पैसा है गाड़ी खड़ी हुई है नीचे जो दिल करता है करो बट वॉट वी डोंट सी इज़ दैट वी आर नॉट देयर
And it comes to a point that rest of the stuff doesn't matter then. Aapki physical presence bhi to unko, aur ye 2-4 mahine hi hota raha ki main shows karta tha jab Lahore bhi hota tha, sahi raat FIFA khel rahe hain, udhar chale gaye hain, idhar chale gaye hain. So it came to a point ki she had enough and she said, you don't give us no time. And I said ki please yaar, sab kuch to hai, jo dil karta hai karo, aapne jahan jana hai jao, gaadiyan khadi hain niche, jo dil karta hai karo. But usko us time pe meri zarurat thi, physical presence chahiye thi, jo which was not there. And mujhe ye feel hota hai ki jab aap apni shaadi mein apni begum mein invest karte hain time, uska saathi bante hain baqaida taur par, to phir wo jab aap boodhe hote hain na, phir wo aapko akela chhod ke nahi chale jati to her coffee party. True. To isliye wo bahut soch samajh ke jawani mein waqt saath guzarna chahiye taaki jab aap boodhe ho to she is there with you. Bilkul, bas aap wo jo ek ladkon wala aa gayi, akal aa gayi hai, bilkul aa gayi hai, bete ke ek raat saath na hone ke baad aa gayi thi. Kya feeling thi jab baby paida hua aur phir doctor ne waisi koi feeling kisne la ke diya tha? Waisi ko main to ek to main dara bahut hua tha, ha bahut hi dara hua tha, samajh hi nahi aa rahi thi ki क्या हो रहा है और किस तरह हो रहा है. जब डॉक्टर ने आके बताया कि मैंने सारे दोस्तों को इकट्ठा कर लिया हुआ था डर के मारे. डॉक्टर ने आया कि आपका बेटा पैदा हुआ है. आई वांटेड अ डॉटर. अल्लाह ना करे मेरा बेटा देखे ये कोई एनी टाइम सुपर बड़ा है. वांटेड यू कैन ऑलवेज हैव अ डॉटर. आई ऑलवेज वांटेड अ डॉटर एंड वन ऑफ द रीजंस आई गॉट मैरिड वाज बिकॉज़ आई वांटेड अ डॉटर. मुझे एक बेटी चाहिए थी. तो जब डॉक्टर ने आया कह रहा कब बेटा पैदा हुआ है, तो पहले तो रिएक्ट समझ ही नहीं आई रिएक्ट क्या करना है. मैं इसका मैं देख सकता हूँ. तो मेरे दोस्त ने से किसी ने कहा कि बेगम का भी तो पूछो इफ़ शी इज़ ओके. तो मैंने इसका मेरी बीवी ठीक है सर जी बिल्कुल ठीक है, अच्छा मिल सकता हूँ बेटे से जी बिल्कुल अभी आपको लेके जाते हैं. अब वो जो 15-20 मिनट का टाइम था ना कि मिल अभी लेके जाते हैं, वो गुजर ही नहीं रहा था. मैं कह रहा था किसी तरह बस मैं उसको अब मैं उसे देख लूँ. मैं 5 मिनट बाद से कहा मैं मेरा बेटा तो मुझे दिखा रहे हैं अभी, हम उनको लेके जा रहे हैं. वो शिफ्ट करते हैं ना किसी जगह, नर्सरी में शिफ्ट करते हैं. सो देन दे टुक अस टू नर्सरी एंड आई हेल्ड इट एंड I didn't know what to do. मतलब मुझे समझ ही नहीं आ रही थी क्या क्या होना चाहिए रिएक्शन. तो मेरे मैनेजर ने किसी ने कहा फोटो खींची हूँ तेरी. मेरी जो उसके साथ पहली पिक्चर है वो बहुत लॉस्ट पिक्चर है. मतलब मैंने उसको यूँ पकड़ा हुआ, मुझे समझ ही नहीं आ रही कि क्या रिएक्शन देना है. फिर कुछ ऐसा प्यार हुआ आपा कि फिर पता चला कि प्यार क्या होता है उसके आने के बाद. और नाम किसने रखा? मैंने सारी ज़िंदगी अपने ख़ानदान वालों को मिन्नतें करता था, अपनी बहनों को, कज़नों को, कि यार अपने बच्चे का नाम मूसा रखना. किसी ने नहीं रखा पा. मैंने इवन कि मेरी अम्मी हंसती थी कि तेरे घर से कुड़ी भी हुई तो नाम मूसा रख देना. क्यों ये नाम क्यों पसंद है? बहुत पसंद था मुझे. मुझे मेरे सारे दोस्त मूसा कहते हैं बचपन से, मुस्तफ़ा कोई भी नहीं कहता था. तो मुझे एक हमेशा लगता था कि मूसा में वो रोब है, मूसा मुझे वो एक रोब लगता था उसमें. तो मैंने हमेशा मैं हर दोस्त से कहता था यार अपने बेटे का नाम मूसा रखो यार. नहीं नहीं किसी ने भी नहीं रखा. सो जब वो पैदा हुआ तो ये एक जेन्युइन अंडरस्टैंडिंग तय था. किसी ने को पता था कुछ और नहीं. किसी ने कोई बात ही नहीं की कि ये भी हो सकता है, ये भी स्ट्रेट अभी उन्हें पता था. सो मैंने उसका नाम रखा मूसा बिन मुस्तफ़ा. और फिर मेरी लाइफ जो है वो आपा ऐसी जिंदगी नहीं हो सकती थी. कोई फिर जो आप वो कहते ना प्यार, फिर पता चला कि अच्छा ये होता है प्यार, इस तरह होता है प्यार. और अब माशाल्लाह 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 3.5 साल का है वो. और वो जो जैसे कहते हैं ना प्यार, कि मैं अगर ट्रैवल कर रहा हूँ तो वो बीमार हो गया है या मैं बीमार हो गया हूँ. मैंने कहा यार ये होता है प्यार, कि जब आप किसी से दूर होते हो कहते हैं यार दूरी में जो दर्द है वो ये दर्द है. उसके लिए कोई गाना लिखा है? उसके लिए आपा एक बेबी शार्क गाना है उसकी, वही मैं देसी स्टाइल से उसके लिए गाता रहता हूँ. बहुत खुश होता है, पर लिखना चाहता हूँ कुछ बहुत अच्छा सा लिखना चाहता हूँ उसके लिए, जो इंशाल्लाह लिखूंगा. आप कहाँ हो आज? जो मैं सोचता था आज से 10 साल पहले कि यार दिस इज़ वेयर आई शुड बी. अच्छा मेरी आपा एक लाइफ सारी पिछले 10 साल की जो मेरा कैरियर है, कैरियर वाइज मेरी लाइफ एक स्ट्रगल रही है. एक लोग हुए हैं जिनको लगता है मैं इंतहाई अंडररेटेड आदमी हूँ, जिसने इतने गाने गाए हैं और अभी भी उसको लोगों को कई दफ़ा बताना पड़ता है कि वो गाना तो मेरा है, वो गाना तो मेरा है. और एक सेट ऑफ पीपल है जिनको लगता है बहुत ओवररेटेड हूँ कि यार इसने तो ना कोई स्ट्रगल की ना कुछ. एक फैमिली का, पढ़ी लिखी फैमिली का, पैसे वाली फैमिली का लड़का था. पता नहीं आई थिंक किसी ने टीवी पे एक दफ़ा बोला भी क्या है, पेड महेश भट्ट टू टेक माय सॉन्ग.
So there's one group of people who think that I'm a very overrated guy who has done no struggle, which I have done. You know this, that you can't make it to that level without struggle. Possible hi nahi hai na, struggle ke baghair. To meri life ye do ends ke beech mein hamesha se pichle 10 saal se phasi hui hai. Overrated wale logon ko ye batate hue, jo jin logon ko lagta hai main underrated hu, unko ye batate hue ki nahi, main bahut se logon se behtar hu aur ye khuda ne faisla karna hai ki mujhe kis maqam pe leke jana hai ya kitni fame deni hai ya kitna exposure dena hai. और ओवररेटेड लोगों को जो जिनको लगता है मैं ओवररेटेड हूँ, मैं उनको आज तक ये पॉइंट एक्सप्लेन करता आया हूँ कि अगर आपको लगता है मैं ओवररेटेड हूँ, मुझे रात के 4 बजे उठाओ, गिटार दो और बोलो ये वाला गाना गाओ, आपको गा के बताऊँगा. आप मुझे सुबह 8 बजे उठाओ और बोलो मौसम लव्स है, गाना बनाओ, 15 मिनट है तुम्हारे पास, मैं बना के दूँगा गाना. आई एम नॉट वेरी स्नॉबी अबाउट इट कि आई कैन डू एनीथिंग आई वॉन्ट. But for the overrated people, I keep telling them कि मैंने क्या ऐसा किया जो आपको लगता है मैं overrated हूँ. तो Coke Studio के किसी भी एक सीजन में नहीं आया, ये क्या हुआ? इतने बिजी हो? ये आप एक ऐसा सवाल है जो दिल को लगा हुआ है, ये रोग है. मैं शॉपिंग मॉल जाता हूँ, मुझसे लोग ये सवाल पूछते हैं. मेरा ड्राइवर, सर जी तुसी Coke Studio क्यों नहीं गाते? अम्मी, दोस्त, बहने, हर बंदा. अच्छा मैं 80% इंटरव्यूज में ये पहले ही बोल देता हूँ कि मुझसे ये सवाल नहीं आपसे पूछना. नो नो, आई वाज जस्ट वंडरिंग. यस, एंड आई डोंट नो, ऑनेस्टली आई डोंट नो द रीजन. आप आई वांट टू सिंग इट, आई वांट टू सिंग Coke Studio, आई लाइक दिस शो, पर मुझे नहीं पता क्यों. मेरी मैनेजमेंट ये बोलती है कि यार दे अप्रोच्ड अस अ कपल ऑफ टाइम्स बट कभी कुछ हुआ नहीं. और एब्सोल्युटली नो आइडिया. मे बी तुम्हारी किस्मत में कोई बहुत ही जबरदस्त सीजन लिखा हुआ है. हो सकता है ना, शायद शायद ये भी हो सकता है कि कोई बहुत जबरदस्त सीजन होगा और उसमें बिल्कुल मुझे दुख है इस बात का. मुस्तफा गाएगा और मैं सुनूंगी. यू नेवर नो. आई विल नो. बट आपा वो एक, आपको पता है ना कि हमेशा से एक स्टैंप लगता है हमारे आर्टिस्टों पे कि यार ये मुंह उठा के इंडिया चले जाते हैं. तो फिर मैं पूछता हूँ कि क्यों ना जाएं फिर, अगर मुझे कोई काम के लिए वहाँ बुलाता है जिसको मेरी आवाज. नहीं सब जाएं, तो मैं क्यों ना गाऊं? इंडस्ट्री है और हम बिगर इंडस्ट्री में. और दूसरा आप, यूरोप से हॉलीवुड नहीं जाते लोग, पाकिस्तानी आर्टिस्ट गाते हैं. अब मैंने जितने भी, आई हैव डन सो मेनी शोज इन इंडिया, पूरे इंडिया में कॉन्सर्ट्स किए हैं और हमेशा लोग अनाउंस करते थे कि जी पाकिस्तानी सिंगर मुस्तफा जाहिद, पाकिस्तानी बैंड रोज़न. तो मेरे लिए तो ये बहुत फख्र की बात है, बहुत फख्र की बात है कि ये रॉक्सन. अच्छा ये रोज़न है, रोज़न है. और लिखते हम एक्स से हैं. अच्छा, पर है रोज़न. ये पर्शियन वर्ड है ना, रोज़न दीवार. हाँ. हमने उससे निकाला था रोज़न. कामयाबी क्या है? माँ बाप को खुश देखना. और नाकामी? माँ बाप को अफसोस में देखना, माँ बाप का दुख बहुत बड़ी नाकामी. और जिंदगी क्या? जिंदगी आप पार्टी, सो के उठो, पार्टी करो, अय्याशी करो, पैसे खर्चो अगर अल्लाह ने दिए हैं तो, खुश रहो बस, ये ज़िंदगी है. कोई ये नहीं चाहिए कि कितना बड़ा घर बनाना है यार, वो बच्चों ने कल को स्कूल में जाना है. डे बाय डे तो वो जो बेबी बनाया वो, और जो भेगा अपनी किस्मत साथ लेके आएगा, वो अपनी किस्मत साथ लेके आएगा. पर ऐसा नहीं हो सकता कि आप ये सोचो कि यार अब मैंने अपनी ज़िंदगी नहीं जीनी. जीनी है बिल्कुल, उसके लिए करना है सब कुछ, पर ये नहीं हो सकता कि आप अपनी ज़िंदगी जीना बंद कर दो. मेरे लिए लाइफ कम्स ऑन डेली बेसिस. आई वेक अप, मुझे आज गाड़ी खरीदनी है, गाड़ी खरीदूंगा. मुझे आज नया फ़ोन लेना है, मैं लूँगा नया फ़ोन. मुझे आज थाईलैंड जाना है, मुझे आज इंग्लैंड जाना है. आई डू स्टफ़ लाइक दिस, आई डोंट प्लान इट. और बैंक में पैसे कम है, कोई बात नहीं, आ जाएंगे. ऐसा नहीं हो सकता कि आप इस थॉट से चलो कि यार कल को मैं गाना गाना बंद हो गया. मुझे मेरे ताया, माय ताया इज़ अ बिग कैरेक्टर, इज़ अ ग्रेट गाय. तो ताया हमेशा मुझे एक बात करते हैं, कोई सवाल नहीं होता ताया का, प्रॉपर्टी कितनी बनाई है, प्रॉपर्टी तेरे काम आनी है. सही कह रहे हैं वैसे. नहीं आपा ये गलत. अच्छा नहीं, दोस्त काम आएंगे. नहीं आपा अब दोस्त काम आएंगे. दोस्त भी क्या, मतलब पॉइंट ये देखें, अगर आज अल्लाह ताला ने बीवी काम और मेरा आपा पॉइंट ये देखें, अल्लाह ताला ने आज इज्जत दी है, अल्लाह का बहुत शुक्र, अल्लाह ने पैसा भी दिया. अगर आज ये गाड़ियाँ नहीं चलाईं तो जब कल अल्लाह पैसा ले लेगा, नहीं रहेगा तो सारी ज़िंदगी रिग्रेट रहेगा, यार तब मैं
پورش لے سکتا تھا یا مرسیڈیز لے سکتا تھا, کیوں نہیں لی میں نے. آج تو کون کون سی گاڑیاں جمع کی ہوئی؟ بڑی بڑا شوق ہے مجھے, پہلے بائکس کا تھا. تو جہاز نہیں خریدا؟ اللہ کرے اب اتنے پیسے اکٹھے ہو جائیں کہ جہاز بھی آ جائے, کیونکہ اب تو ہونا چاہیے, جہاز تو ہونا چاہیے. اینڈ یو شوڈ بیکم ا پائلٹ. ہاں خود ہی میں سوچ رہا تھا. بالکل, گو اینڈ لرن. یہ ٹائمنگ جو کلب ہے اس کا ممبر بنو. بالکل, میرا ایونچولی دو چیزیں ہیں جن میں سے میں نے ایک کے لیے آپا جانا ہے آفٹر کپل آف ایئرز. آئیدر آئی ایم گونا بی اے پائلٹ یا میں امپائر بننا چاہتا ہوں کرکٹ کا. اس کے لیے کوئی ہوگا. میں کھیلتا ہوں کرکٹ انگلینڈ میں. اچھا ابھی بھی میں کلب کرکٹ کھیلتا ہوں سمرز میں. میں آئی ٹیک آف فرام میوزک اور میں انگلینڈ جا کے کلب کی طرف سے کرکٹ کھیلتا ہوں 3 مہینے. تو کرکٹ ابھی میری لائف میں بہت بڑا ایلیمنٹ ہے. کتنی لمبی لسٹ ہے جس کو کرنا ہے؟ گرے کہتے ہیں نا, باندھ انسان باندھ دیتا ہے. خواہشیں کتنی خواہشیں جو ابھی پوری ڈیلی کی ایک دو ہے, یہ تو یہ نہیں رک سکتی. پر ابھی آن دا لسٹ ٹاپ پرائیورٹیز آئیدر پائلٹ اور امپائر which I have to do in a couple of years. مطلب ایٹ لیسٹ سیکھ لوں. اور بیٹے کے ساتھ کیا کرنا ہے, اس کی کیا خواہش ہے؟ جو دل کرتا ہے اس کا. اور بیگم نے کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ پوری دنیا گھومنی ہے. بیگم کے ساتھ تقریباً دنیا گھومی بھی ہے, پر جو بیگم کا دل کرتا ہے. میرا کوئی ایسا اس کے ساتھ کبھی بھی, بلکہ میں اسے بولتا ہوں کہ یو شوڈ, شی اسٹارٹڈ ہر اون ڈیزائنر برانڈ فار دی سن گلاسز. بہت زبردست ڈیزائنر سن گلاسز بنانی شروع کی اس نے. تو میں اسے بولتا ہوں کہ جو دل کرتا ہے کرو. اگر اللہ تعالیٰ نے اس ٹائم پہ ایک اپرچونیٹی دی ہے. کہاں ملتا بھائی؟ آن لائن اسٹور ہے آپ اس کا, وہ یورپ میں بناتی ہے اور شی سیلز اٹ آن لائن. میں آپ کو ضرور بھیجوں گا. بہت بہت زبردست بناتی ہے وہ, اور جی آئی ایل کے نام سے. تو میرا صرف بیٹے کے لیے بھی یہی ہوگا ساری زندگی, ایٹیٹیوڈ ڈو واٹ یو وانٹ ٹو ڈو. یہ مجھے یہ والی اپروچ نہیں پسند. میں نے گھر بنانا ہے, پلاٹ لینا ہے, یہ وہ. لیو یور لائف. 15 سال بعد جو کہ میں 15 سال بعد بوڑھا ہوں گا تو میری پراپرٹی کام آئے گی. 15 سال بعد پتہ نہیں زندہ بھی رہنا ہے کہ نہیں رہنا. اور 15 سال میں اللہ میاں پیسہ لے لے تو کیا کرے بندہ پھر اس پراپرٹی. کبھی ڈر لگتا ہے موت سے؟ کبھی سوچتے ہو؟ میں نے موت کو آواز 2-3 دفعہ بہت قریب سے دیکھا ہے, بہت قریب سے. اسی لیے مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے موت سے ڈر نہیں لگتا. پر میں موٹر سائیکل سے ایک دفعہ گرا ہوں کوئی 200 کی سپیڈ پہ اور کچھ بھی نہیں بچا تھا. آئی پریٹی مچ لاسٹ مائی لائف. نو ون واز ایون ریڈی ٹو پک می اپ فرام دا روڈ. ادھر ہی پاس ہی گلبرگ میں اسپورٹس بائک سے گرا تھا, اللہ نے تب بھی بچا لیا. 2-3 ایسے انسیڈنٹ ہو چکے ہیں. تو بیٹے کے آنے کے بعد تھوڑا سا ہوتا ہے مجھے. بیٹے کے آنے سے پہلے تو بالکل نہیں تھا کہ ٹھیک ہے یار, جب ہونا ہے ہونا ہے. ابھی بھی ایٹیٹیوڈ وہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ نے لکھا ڈیئر ڈیول کے ٹھیک ہے یار. پر یہ کہ کراس فائرنگ کے بیچ میں سے بھی بھاگ کے نکلا ہوں میں, ایسا بھی سچویشنز میں سے نکلا ہوں. پر بیٹے کے آنے کے بعد سے مجھے تھوڑا یہ ہے کہ ناٹ دیٹ واٹ از ہی گنا ڈو ود آؤٹ می. آئی وانٹ ٹو لیو مائی لائف ود ہم. آئی وانٹ ہم ٹو گرو اپ ود می سو دیٹ وی ڈو آور بوائز تھنگ. بس وہ میں جینا چاہتا ہوں اس کے ساتھ تھوڑا. اللہ کرے کہ تم بہت لمبی عمر جیو اور موسا اور تم, یو میک ا گریٹ ٹیم ٹوگیدر. تھینک یو, تھینک یو, ریلی اپریشیٹ. تھینک یو.